नमस्ते जी, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। अंबिका किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं शाही पनीर। जिसके नाम में ही शाही है, उसको बनाने का तरीका भी तो शाही होना चाहिए। चलिए तो हम तैयारी करते हैं। ये मैंने 1 कप फ्रेश दही ली है। ये फुल क्रीम मिल्क लिया है आधा कप। ये दूध की मलाई है। और ये मैंने 3 मीडियम साइज के प्याज लिए हैं। ये 2 बड़े टमाटर हैं। इनके साथ मैंने 2 सूखी लाल मिर्च ली है। और ये काजू मैंने गर्म पानी में भिगो कर रखे हैं। गर्म पानी में भिगोने से जल्दी पिस जाते हैं। अब हमको इनका पेस्ट बनाना है। ये लीजिए, जितना अच्छा हो सके, बारीक हो सके, हमको पेस्ट बनाना है। ये मैंने पनीर लिया है। ये 250 ग्राम पनीर है। ये मैंने घर पर बनाया है। अब हम इसको कट कर लेंगे। आप इसको अपनी चॉइस से कट कर सकते हैं, जैसे भी आपको कटिंग करना पसंद हो। मुझे इसको सिंपल कट करना पसंद है। ये लीजिए, ये देखिए मेरे पनीर को कितना अच्छा बना है। ये घर पर बनाया हुआ पनीर है। मार्केट से लाया हुआ पनीर इतना अच्छा नहीं बनता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए मेरा पनीर कितना फ्लॉपी बना है। अब हमने गैस पर चढ़ा दी है कढ़ाई। इसमें हम सबसे पहले 1 चम्मच देसी घी डालेंगे। उसके बाद 2 चम्मच तेल डालेंगे। और अब हम जीरा ऐड करते हैं। 2 छोटी इलायची ऐड करेंगे। 1 बड़ी इलायची ऐड करेंगे। 5 काली मिर्च। 7 से 8 लौंग ऐड करेंगे। मेरे पास तेज पत्ता नहीं था तो मैंने इसमें करी पत्ते का यूज़ किया है। आप इसमें तेज पत्ते का यूज़ कर सकते हैं। ये लीजिए, हमारे मसाले अच्छे से तैयार हैं। अब हम इसमें अपनी प्याज की ग्रेवी ऐड करेंगे, जो कि हमने बहुत बारीक पीस रखी है। हमको प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है। हमको अपनी ग्रेवी को सिर्फ गोल्डन ब्राउन ही रखना है। धीरे धीरे इसको चलाते हुए अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। तेल ऊपर आने तक 2 मिनट तक इसको पका लेंगे। ये ढाबा स्टाइल शाही पनीर बहुत आसानी से घर पर बन जाता है। इसमें घर के सामान ही यूज़ होता है, कोई चीज़ हमसे बाहर से नहीं लानी है। देखिए हमारी ग्रेवी पर तेल ऊपर आ चुका है। अब हम इसमें अपनी टमाटर प्योरी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके ऊपर तेल आने तक इसको पका लेंगे। ये देखिए धीरे धीरे हमारी प्योरी के ऊपर तेल आ चुका है। ये देखिए, अब हम इसमें अपनी फ्रेश काजू ऐड करेंगे। जो हमने काजू का पेस्ट बनाया था, हमें वो ऐड करना है। उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि काजू को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। टमाटर और प्याज को पकने में थोड़ा टाइम लगता है। काजू हमारा बहुत जल्दी से मिक्स हो जाता है। ये लीजिए हमारी, अब हम इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच जीरा पाउडर भी ऐड करना है। इसको मिक्स कर देते हैं। मसालों को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स होने देंगे, इनको पकने देंगे।
ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है मसालों का। ये देखिए हमारे मसाले पक चुके हैं। अब हम इसमें अपनी फ्रेश दही ऐड करेंगे। दही हमने मसालों के बाद इसलिए डाली है, अगर हम दही को पहले यूज़ करते तो दही फट जाती है। मसाले डालने के बाद अगर हम दही मिक्स करते हैं तो दही फटती नहीं है। अब अच्छे से इसको मिक्स करना है, चलाते रहना है। अगर हम चलाएंगे नहीं तो ये दही फट जाएगी। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी तैयार हुई है। अच्छे से पका लेंगे, तेल ऊपर आने तक पकाते रहेंगे। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अब हमने इसमें अपना फुल क्रीम मिल्क ऐड किया है। मिल्क ऐड करने से ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा हो जाता है और पनीर का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। क्योंकि हम शाही पनीर बना रहे हैं तो इसमें हमें सभी चीज़ें ऐड करनी होती है। अब हम सब चीज़ों को धीरे धीरे इस तरह से पका लेंगे। अब हम इसमें ये देखिए हमारी ग्रेवी भी बनकर तैयार हो चुकी है। इसको लगातार चलाते रहना है, तभी अच्छे से मिक्स हो पाती है। अब हम इसको ढक देते हैं, 2 मिनट का रेस्ट देते हैं। ये देखिए अब हमने इसमें नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए, जो भी आपका टेस्ट है। नमक हमें इसी स्टेज पर ऐड करना है, पहले हमको नमक नहीं डालना है। अब मैंने इसमें आधा चम्मच चीनी ऐड की है। चीनी डालने से शाही पनीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। चीनी से कोई मिठास नहीं आती है, बल्कि ये टेस्ट को और अच्छा बना देती है। अब हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। आप चाहे तो पनीर को फ्राई करके भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें आधा कप पानी ऐड किया है। आप जैसे पनीर की अब इसमें हमने गरम मसाला ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स होने देंगे। ये मैंने इसमें जीरा पाउडर ऐड किया है। जीरा पाउडर आप इसके ऊपर से डालेंगे तो फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। गरम मसाला हमेशा इसी तरह ऊपर से डालना चाहिए, उससे गरम मसाले की खुशबू बहुत अच्छी आती है। आप किसी भी सब्जी में इसी तरह से गरम मसाला यूज़ कीजिए और फिर रिजल्ट देखिए। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देते हैं। मुझे पनीर इसी तरह कट करना पसंद है। आपको जिस भी तरह कट करना पसंद है आप उस तरह से कट करके ऐड कीजिए। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इस पर कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। मैंने 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऊपर से डाली है। कश्मीरी लाल मिर्च हमेशा ऊपर से ही डालनी चाहिए, तभी इनका कलर अच्छा आता है।
आप खुद देख सकते हैं, ये बिल्कुल ढाबा स्टाइल शाही पनीर बनकर तैयार है। अब मैंने गैस को सिम कर दिया है। अब हम इसको सिम गैस पर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। मैंने इसमें कसूरी मेथी ऐड की है। आप इसमें धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास धनिया पत्ती नहीं थी, इसलिए मैंने ऐड नहीं की है। अब हम ऊपर से इसमें, ये देखिए हमारे पनीर की कलर कितना अच्छा आया है, लगभग तैयार ही हो चुका है। अब हम इसमें ऊपर से फ्रेश मलाई ऐड करेंगे, जो कि हमने बचा के रखी थी। ये देखिए मलाई, ये लीजिए। अब हम इस पे ऊपर से मलाई ऐड कर देते हैं। हमारा ढाबा स्टाइल पनीर बनकर बिल्कुल तैयार है, रेडी टू सर्व। थैंक्स टू वॉचिंग।